हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। वंश की दुनिया में आप लोगों का स्वागत है। जय माता दी। और ये देखिए, इनका फिर से हो गया है तबीयत खराब और बहुत ज़्यादा हम लोग परेशान हो गए हैं। और देख सकते हैं आपको कि ये कैसे लग रहे हैं, पहचान में नहीं आ रहे होंगे कि यही वंश है। और इनको देखिए जुकाम हो गया, जिसके लिए जुकाम के लिए ये कपड़ा रखा गया इनका नाक पोंछने के लिए। और ये देखिए इनके आँख में भी थोड़ा सा इन्फेक्शन टाइप का हो गया है, तो ये रखा गया है। पता नहीं कहाँ से हम लोग गए थे, अभी एक नेपाली शादी थी उसी को अटेंड करने, उसी के बाद आए हैं। तो इनकी तबीयत ख़राब हुई है, कहीं से इनको इन्फेक्शन लग गया है। तो अभी मैंने तैयारी की थी, ये देखिए दवा की लाइन लगी हुई है। तेल, सरसों का तेल में लहसुन और अजवाइन किसी ने बताया कि मिला के वो करिए, पिलाई, ये इनका मालिश करिए, सॉरी। तो मालिश किया और ये देखिए ढेर सारी दवाई लेकर आए हैं। अभी फिर जा रहे हैं दिखाने, क्योंकि डॉक्टर को हम भूल गए बताना कि इनके आँख से आप देख सकते हैं आँख में भी हल्का सा इन्फेक्शन टाइप का हो गया है। दिखाओ आँख दिखाओ, आँख में देखिए इन्फेक्शन टाइप का हो गया इनके। तो हम डॉक्टर को बताना भूल गए, तो अब इनको ले जाएंगे डॉक्टर से दिखाने कि इनकी आँख में इन्फेक्शन है। बहुत ज़्यादा इसके वजह से परेशान हो गए हम लोग। देखिए, नहीं तो लल्ला कितना बातें करता है, कितना हंसता बोलता है। छोटा सा हो गया मेरा लल्ला का, फिर भी कुछ ना कुछ बोलता रहता है, कहता रहता है ना लल्ला। हाय बोलो, हाय। ऐसे ही बात करोगे अपनी गाइस लोग से, अपने फ्रेंड लोग से। हाय हाय फ्रेंड, अपने फ्रेंड लोग से ऐसे बात करोगे। आप लोग देखो कितने लोग आपसे प्यार करते हैं। हाय फ्रेंड्स। थुम्मा क्या होता है? और हमारे घर की रौनक यही है। खोपड़ी तो बहुत खाते हैं, लेकिन फिर भी इन्हीं से घर में रौनक है। खोपड़ी भी खाते लेकिन अच्छा लगता है। और इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, 3-4 दिन से हम लोग परेशान हैं इनके पीछे। बट अभी मैं दवा लेकर आई हूँ, मैं जा रही हूँ दवा पिलाने। और दवा पिलाने के बाद मैं फिर इनको मालिश कराऊंगी। मालिश करूँगी। हाँ, ये मैंने तेल रखा है, मालिश करूँगी। और ये सब दवा है, और ये सब दवा आया है इनको पीने के लिए। अब दवा पिलाऊंगी मैं। तो मिलती हूँ अभी मैं थोड़ी देर बाद। तो हम लोग जा रहे हैं इनको लेके डॉक्टर के पास। और अभी मैं गई थी ड्यूटी से ही मतलब हाफ लीव लेकर आई थी इनके लिए, पर इनकी तबीयत मुझे ठीक नहीं लग रही है। अब ले जा रहे हैं इनको दिखा के। इनकी मतलब दवा तो मैंने अच्छे से ले आई थी मैं अभी, लेकिन जो आँख में इन्फेक्शन है उसके लिए थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि दवा दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि रात में बढ़ ना जाए या कल तक इनको स्कूल भेजना है। स्कूल जाने के टाइम ना कुछ ज़्यादा हो जाए, क्योंकि आज भी मैंने इनकी छुट्टी कराई थी। फिर रोज़ रोज़ छुट्टी नहीं करा सकते। तो एग्ज़ाम को नहीं जाऊंगा। ठीक है, एग्ज़ाम को नहीं जाना। तो गाइस, ये रेडी हो गए हैं, इनको हम लेके जा रहे हैं हॉस्पिटल दिखाने के लिए। और हम लोग भी जा रहे हैं। आओ वंश। हाल ठीक है गाइस। बेचारे को बुखार आ रहा है, 2-3 दिन से खांसी आ रही है। फिर भी लल्ला मेरा, आओ। का और आप लोग कैसे हैं? मौसम बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है, तो प्लीज़ आप लोग अपना ध्यान रखें। और मेरे बच्चे के साथ तो लापरवाहियाँ हो ही जाती हैं, क्योंकि मैं जाती हूँ जॉब पे, अकेले रहता है घर पे। और ये दीदी लोग बहुत ध्यान नहीं रखती हैं। और अब क्या करें, भरोसे तो सबके इन्हीं लोग के हैं। तो इस वजह से बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं। अभी मैंने एक वीडियो डाला था इनका, पहले भी बीमार थे, महीने में 2-3 बार बीमार हो ही जाते हैं। अब मैं ले जा रही हूँ इनको दिखाने, दिखा के आती हूँ, देखती हूँ डॉक्टर ने क्या कहा। तो बाय करो। बाय बाय गाइस, अपना ध्यान रखिएगा आप लोग। और आई होप आप लोग ठीक रहें। और मौसम बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है, कभी बहुत सर्दी, कभी गर्मी, कभी कुछ। तो प्लीज़ अपना ध्यान रखें, नहीं तो बीमार पड़ सकते हैं आप लोग भी। तो प्लीज़ आप लोग अपना ध्यान रखें। और मैं जा रही हूँ अभी हॉस्पिटल इनको दवा लेने, तो यहीं वीडियो को बंद करती हूँ। बाय। जय माता दी।